भाई तुम ही यार हो ना देखो मंगरू? मंगरू भाई के क्या रिएक्शन क्यों क्या है। हुआ? ये सुना है बोलते बहुत हैं रिपोर्टरों जो का एकदम मजाक उड़ाते सिग्मा हो। जैसा तो तुम भी अपना निकलता उड़वाने है। आई हो क्या? देखिए क्या बोल रहे हैं अभी। ओ हेलो, ये मुझे यार औरों की भाई तरह समझा ना, एक इनका हाथ का जवाब ही मारूंगी बड़ा खिंचा अलग के। रहता है। एक हाथ इसमें का सिग्मा मारेगी? जैसे मतलब हाँ। कि जो दूसरे हाथ किसी में को लकवा क्या मार बोल दो, गया। कोई सही नहीं आ रहा, इनके मुंह से क्या निकल जाए कोई गारंटी तुम नहीं। जैसों के लिए ना एक ही देखिए हाथ इनसे काफी थोड़ा है। बचकर रिपोर्टर को मारेगी? देखो पहले हाँ। कैसे बोल ये रहे हैं। बंटी ले गए, ये ऐसा लग रहा है बंटी। जैसे बहुत तुम बड़ी जैसों के ना मुंह ही रिपोर्टर लगना है। बेकार है। मेरे मुंह लगी हो लेकिन भी मत, नहीं मेरे मुंह का मंगरू भाई से गुटका नहीं तेरे लगेगा मुंह में इनका। आ जाएगा। देखिए क्या रिएक्शन करेंगे।